इन्हां नूं असीं हुण एडवाइस दे रहे हां वी तुसीं सलाह दे रहे हां वी इक इत्थों शहर तों बाहर कोई गुरद्वारा हैगा लवे उत्थे खाली जगह पई हैगी ते उत्थे जा जिहड़े इह प्रशासन जिहड़े कि वड्डे वड्डे दावे कर रही आ वी असीं प्रवासियां दी बांह फड़ रहे हांगे इह विचारे प्रवासी ने गे इन्हां दे छोटे छोटे बच्चे ने गे ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਸਮਾਣਾ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸੀ ਡੇਢ ਕੁ ਮਹੀਨਾ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀ ਕਿ ਦਾਣਾ ਕਣਕ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਪੈ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਥੋਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠਾਤਾ ਤਾਂ ਇਹ ਵਿਚਾਰੇ ਭਵਾਨੀਗੜ੍ਹ ਆ ਗਏ ਵੀ ਚੱਲ ਪੰਜ ਚਾਰ ਦਿਨ ਉਰੇ ਕੱਢਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਦੇ ਲੱਗ ਗਏ ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਉੱਥੇ ਬੈਠਣ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਕੁਛ ਅਕੌਥੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਲੀਡਰ ਕਹਾਉਂਦੇ ਨੇਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣੀ ਕਿ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਹ ਤਾਂ ਕੀ ਫੜਨੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਫੈਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮਹੱਲੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਅਤੇ ਇਹ ਮਹੱਲਿਆਂ 'ਚ ਵੜਦੇ ਨੇ ਚਾਹ ਲੈਣ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਡਰ ਹੈਗਾ ਵੀ ਇਹ ਬਾਹਰੋਂ ਆਏ ਨੇ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾਤ ਜਾਂ ਧਰਮ ਦੇਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵੈਸੇ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਉਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਜਾਣ ਦੇ ਲਈ ਉਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਘਰ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਨਹਿਰ ਹੈ ਨਹਿਰ ਦੇ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਅਤੇ ਨੇੜੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਨੰਬਰ ਲੈ ਜਾਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਹਿਣ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਇਹ ਵਿਚਾਰੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਕਦੋਂ ਜਾਣਗੇ ਇਹ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਕਦੋਂ ਜਾਣਗੇ ਇਹ ਮੈਸਾਂ ਮੂਸਾਂ ਦਾ ਵਿਚਾਰੇ ਵਪਾਰ ਵਪੂਰ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਆਪਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਵਾਸਤੇ ਲੱਗਦੇ ਸੀਗੇ ਆਹ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਨੇ ਆਹ ਦਿਖਾ ਦਿਓ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਕੈਮਰਾ ਮਾਰ ਕੇ ਇਹ ਵਿਚਾਰੇ ਸਾਰੇ ਇਹ ਗਰੀਬ ਉੱਥੇ ਹੀ ਪੀਐਸ ਗਮੀ ਕਲਿਆਣ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਰਹਿਣ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਏ ਨੇ ਅਤੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਹਿਣ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਪੀਐਸ ਗਮੀ ਕਲਿਆਣ ਜੀ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਸਮਾਜ ਸੇਵਕ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡਾ ਮਹੱਲਾ ਹੈ ਮਹਾਂਵੀਰ ਕਲੋਨੀ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕੁਛ ਲੋਕ ਸੀਗੇ ਗੁੱਜਰ ਟਾਈਪ ਮੱਝਾਂ ਵਾਲੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਪਹਿਲਾਂ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਵੜੇ ਕਾਫੀ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਸਮਾਣੇ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿੱਛਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਦੇਖਿਆ ਅਤੇ ਨਵੇਂ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ 50-60 ਲੋਕ ਨੇਗੇ ਅਤੇ 15 ਕਿੰਨੇ ਦੀਆਂ ਝੁੱਗੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਉਰੇ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ SHO ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ SHO ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਭੇਜੇ ਨੇਗੇ ਅਤੇ CID ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉਹ ਵੀ ਆ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਐਡਵਾਈਸ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਲਾਹ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈਗਾ ਲਵੇ ਉੱਥੇ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਈ ਹੈਗੀ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਚੱਲ ਜਾਓ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲੋਕਲ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮਹੱਲੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਅਤੇ ਇਹ ਮਹੱਲਿਆਂ 'ਚ ਵੜਦੇ ਨੇ ਚਾਹ ਲੈਣ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਡਰ ਹੈਗਾ ਵੀ ਇਹ ਬਾਹਰੋਂ ਆਏ ਨੇ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਈ ਹੈਗੀ ਵੈਸੇ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਉਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਜਾਣ ਦੇ ਲਈ ਉਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਘਰ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਨਹਿਰ ਹੈ ਨਹਿਰ ਦੇ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਅਤੇ ਨੇੜੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਨੰਬਰ ਲੈ ਜਾਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰੋ
जी जिदा कि सर थानू भी पता ना बीमारी किन्ना ज्यादा फैल रही है इन्हां दे विच कोई डिस्टेंस नहीं मास्क वगैरह कुछ भी नहीं इसलिए मुलाजमान ने ही इन्हां नू समझाया इन्हां दी क्लास भी लाई है यही चीज इन्हां नू समझा रहे हैं मुलाजम भी तुहानू अपना तुहाडा कोई सिस्टम नहीं हैगा ते तुसीं शहर च रहण दे लायक ही नहीं हैगे इसे करके इन्हां नू शहर तो बाहर मुलाजमान ने सलाह दी है भी शहर तो बाहर जाके रहो। इस तो इलावा इन्ह प्रवासियों का कहना है कि असी जिथे कित भी जाते हाँ तो सानू उतों ही उठा दिता जाता है साढ़े छोटे छोटे बच्चे बजुर्ग भी नाल ही ने साढ़े कोल किसी भी तरह की सुविधा नहीं तो करफ्यू दौरान वह अपने देश वापस भी नहीं जा सकते गरीब बंदा जाए तो फिर जाए किधर। उत्थे ही तारी सिंह का कहना है कि जिथे प्रशासन वड्डे वड्डे वादे कर रही है कि असी प्रवासियों की बांह फड़ रहे हैं तो वह सब कुछ झूठ है ते नाल ही उन्हां दा इह वी कहना है कि किसी ने इन्हां दी बांह तां की फड़नी सी बल्कि इत्थों कढ रहे ने ते कहंदे ने कि सानू भी इह बीमारी लग सकदी है ते बीमारी किसी भी जात पात जां अमीर गरीब नूं देख के नहीं आउंदी ते नाल ही जिवें कि इन्हां नूं इत्थों जाण लई कहा जा रहा है कि गल जदों इह इत्थों जाणगे उदों इह बीमारी किसी होर नूं नहीं लगेगी ते जिहड़े जिहड़े पिंडां विचों दी इह लंघणगे उन्हां नूं भी इह बीमारी हो सकदी है इसलिए इन्हां दा इक्को ही जगह ते रहण दा प्रबंध करना चाहिए। हमारे राजस्थान से हम सामान बैठे थे मंडी वाले हमको भगा दिया। वहाँ क्या बात हुई? वहाँ पे कुछ भूखे मरते थे पहले रोटी वोटी देते थे फिर हट गए फिर मंडी में दाना आ गया हमको भगा दिया फिर हम 12 बजे यहाँ आ गए। वहाँ से आपको क्यों भगाया गया? वो मंडी में दाना आ गया था इसलिए हमको भगा दिया। टोटल कितने बंदे? टोटल हम 70-80 होंगे। ते खान पीन दा तुहाडे कोल कुछ नहीं आया अभी? ठीक है, ना साबन है ना तेल है ना तो शैम्पू है ना चावल है ना दाल है कुछ नहीं है हमारे कोल। उरे आया ना थानू कितना टाइम हो गया? 12 बजे आए थे। अज ही आए तुसी? ते जदों तुसी राह दे विच आ रहे सी थानू किसी सरकार वल्लों रोटी नहीं थानू किसी सरकार वगैरह पुलिस मुलाजमान वगैरह रोक के नहीं गया? नहीं दिया थानू किसी पुलिस मुलाजमान वल्लों रोक के नहीं गया? नहीं रोका जी। नाके नहीं मिले थानू? मिला था कि जाओ भाई जाओ जी। हाँ रोकते थे और पुलिस वाले ने कि जाओ भाई जाओ हम बैठे थे वहाँ पे सामान बैठे थे मंडी वाले दाना आ गया फिर निकाल दिया हमको फिर यहाँ आके बैठे कच्चे था। इस बारे जो तहसीलदार करमजीत सिंह ने गलबात की तो उन्होंने कहा कि इन्हों का रहन का प्रबंध असी कर देंगे तो नाल ही इन्हों राशन पानी तो डंगर के चारे का भी प्रबंध इतने भवानीगढ़ के विच ही कर देंगे। हमें सिर्फ ये पट्ठों चारा मिल जाए और पेट का चारा मिल जाए बस पानी मिल जाए बस। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। आज साथियों अज देखने कुछ होर दिख रहा है जोड़े ये प्रशासन जाने के बड़े बड़े दावे कर रही है भी असी प्रवासियों की बांह फड़ रहे हैं गे ये बेचारे प्रवासी ने गे इन्होंने छोटे छोटे बच्चे ने गे ये पहला समाणा मंडी के बैठे थे 1.5 महीना उत्थे बैठे थे उस तो बाद मंडी के जाने के दाना कणक का जोर पै गया गा तो उस तो बाद उत्थे प्रशासन ने इन्होंने उठाता तो यह बेचारे भवानीगढ़ आ गए भी चल 5-4 दिन उरे कढ़ा गए तो यह शमशान घाट के लागे इन्होंने अपना उत्थे बैठने का प्रबंध कर लिया तो उत्थों कुछ अकौथी जिहड़े अपने आप नूं कांग्रेस के लीडर कहाउंदे ने गे उन्होंने जाने के इन्हां दी बांह तां की फड़नी सी इन्हां नूं कहिंदे भी तुसीं इत्थे पानी भरन आ रहे हो सानूं बीमारी फैल सकदी है बीमारी किसी नूं जात जां धर्म देख के नहीं आउंदी बीमारी तो जिन्हों आनी है उन्हें घर बैठे भी आ सकती है। अज ये बेचारे उतों डक्कर दिता गा असी मीडिया जरे प्रशासन हथ बन के बेनती करते हैं भी इन्हों का रहन का प्रबंध किया जाए ये बेचारे पता नहीं हुशियारपुर कदों जाएंगे ये हुशियारपुर कदों जाएंगे ये मैसा मूसा का बेचारे व्यापार व्यापूर करते आपकी रोजी रोटी वास्ते फिरते आ छोटे छोटे इन्हों के नाल बच्चे ने दिखा दो माड़ा जहा कैमरा मार के ये बेचारे सारे ये गरीब लोग ने उसनू यही हथ बन के बेनती करते हैं भी जिन्हें दिन यह रब की जड़ी बीमारी फैलाई हुई है कोरोना वायरस इन्हों का घट्टो घट बेचारे का रहने का प्रबंध किया जाए मान लो भी यह पिंडा के अज रात को जाएंगे ये पिंडा पिंडा जाएंगे जे इतों टक्कर सकते हैं तो पिंडा के भी लॉकडाउन तो सब पासे है
प्रशासन को बेनती है भी इन्हों का रहने का प्रबंध किया जाए। तो रही गल तूड़ी चारे की जेड़ा इन्होंने डंगर पाना, मैं हथ बन के बेनती करदा पंजाब दे विच साडे दानी सज्जण बहुत ने, किसान वीर बहुत मदद कर रहे हैं अज गरीबों की, आप थोड़ी थोड़ी एक एक पंड नाल भी आप इन्हों का बेचारा का टाइम पूरा कर सकते हैं साथियों। तो इन्हों खाया गया कि सुट तो सानू बीमारी लग सकती है। मैं उन्होंने पूछना चाहना जोड़े बंद ने इन्हों खाया गया भी क्यों जो ये पिंड जाएंगे कि वह पिंड बीमारी नहीं होगी, उन्होंने भी बीमारी लग सकती हैगी पिंड जो ये जाएंगे। जे प्रशासन इन्नी चिंतक है इन्नी फिक्रमंद है तो इन्हों सारे के टैसट करवा ठीक है कि ना, जे कोई पॉजिटिव पाता है पाया जाता तो इन्हों दाखिल किया जाए, इन्हों इलाज किया जाए, वरना इन्हों बेचारे हरासमेंट ना किया जाए। अज लोड़ है इन्हों की बांह फड़न की, तो इन्हों धक्कण की लोड़ नहीं हैगी। जे तुम अज गरीबों धक् रहे तो रब उपर वाला वो घर देर है अंधेर नहीं है ठीक है कि ना, गरीब के बच्चे ही रब वसदा गा। हमारे आटा नहीं, चावल नहीं है, साबन नहीं है, तेल नहीं है, हमने बोल रहे हैं बच्चे हमारे सब भूख, वो कच्चे चावल लाते खिचड़ी लाते वो सड़ जाता धूप में सड़ जाता, साबन नहीं धोने का। प्रशासन के साथ मिल लेते हैं ऐसे थोड़ा किसी पुलिस वाले को मिले अपने बहुत जो कोर्ट नहीं समाने के बीच जो कोर्ट है वो उन्हें कहा तहसीलदार आते आते आप मोहल्लों में बढ़ गए के पानी लेने कोई चाय लेने नहीं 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 पानी नहीं जाएंगे तो आगे समाना से हमारे डंगर पशु सारे भूखे मर गए, डंगर बच्चों की है यहां तो आदमियों की बड़ी है बच्चों की बड़ी है तुम्हें डंगर पशु की बड़ी है घर में जी नहीं जाएंगे अब किसी के घर में नहीं जाएंगे। अरे अरे पहनी तो आती है आदमी मारो मत की पहनी पहनी बच्चों मेरे कल तो ये सारे बिना ਨੰਗੇ ਮੂੰਹ ਪੂਰੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਕਮੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਮੂੰਹ ਟੇਕਿਆ ਸਾਰਾ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਜੀ ਸਹੀ ਫਿਰ ਚਲੋ ਚੱਕੋ ਸਮਾਨ ਬੁਲਾ ਲੈਨੇ ਟੀਮ ਟੰਡ ਕਮੜੇ ਚੱਕੋ ਚਲੋ ਬਸ ਟੀਮ ਬੁਲਾ ਲੈਨੇ यार मजाक की बात हो रही है हमारा शहर खराब करोगे कि हमारा शहर अभी ठीक है हमारा शहर खराब हो जाएगा समाने वाले तो जान रहे हैं ये तो गए हैं वो जगह तो नहीं मिलता थोड़ा दो चार किलो वहीं कहीं और बैठ जाते उतने नेड़े तेरे सेट हो जो नहीं डेढ़ दो महीने से तो बैठे थे हाँ उतने चलो करो चलो वहीं बैठ चलो सारे वहीं बैठे जाएंगे ना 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 बाहर जाओ तेरी नहीं फाड़ के बंद कर देंगे सारे आसी बुरे लग जाए सुनो सानू क्यों मारोगे तुसी और सारे लोग बुरे तेरा कल डी समाने से आया है हमको पिंड में नहीं घुसने देते हम धूप में 12 बजे हमने बैठ गया हमको रोटी नहीं मिला है हमको आटा दो चावल दो पका लेगा दोपहरे में आते हैं दाना लेके रोटी सब्जी तो खराब हो जाता है फिर रात को बच्चे हमारे रोने लगते हैं चावल दो आटा दो दाल दो तेल दो पानी बना को रात को खिला देंगे बच्चे सो जाएंगे वो जो दिन में लाते धूप में सड़ जाता है बदबू देने लगते उसको छुट्टी देते हैं बच्चे फिर रोने लगते हैं अपने कहाँ संभार पाएंगे। हाँ हमको तो पिंड में जाने नहीं देते हमको नहीं घुसने देते हमको रोटी आटा नहीं मांगने देते सरकार द्वारा तानू भी पता है कि बीमारी फैल रही है भी अपन फासला बना के रखना चाहिए पर तुसी सारे इतने फासला भी नहीं हमने तो बाहर में हैंगी हम तो न जानते बीमारी न जानते हमारे निके निके बाहर में रहते हैं जी। वो भगवान देखता होगा तो बीमारी आप उधर हो जाएगा जिसके पास बीमारी वही लगेगा मैं निके निके बाहर में बैठते हैं हमारी झुकी पड़ी है। नाम शेरू है जी, जी। मैं होशियारपुर का रहने वाला हूँ बाकी मैं यहाँ सामान्य सब उठे थे पर खाना पीना तो हमें मिल रहा था दो टाइम पे जी। जो जो वहाँ का एक हैगा तहसीलदार वहाँ पे नाम पता हमारा लिखा हुआ है हमने वहाँ पर खाना दो टाइम पे दे रहे थे बाकी पट्ठों को पशुओं को पट्ठे चारे नहीं मिल रहा था डंगर पशु हमारी भूखी मर रही थी हमने डेढ़ महीने तक वहाँ पर बैठे थे बाकी पट्टे उठे नहीं बाकी मंडी पे दाना आने लग गया सीजन आने लग गया पुलिस वाले आए कुछ हमें वो बाहर निकालने लगे कहते तुम निकल जाओ कहीं और कहीं बैठ जाओ जा इसलिए हम अपना डेरा उठा के हमने भवानीगढ़ पे आए तो आज दोपहर की बात थी बच्चे प्यासे थे पानी की तरह बाकी गांव में तो पूरा हमें भी पता है कि जलफू लगा हुआ है
तो मैंने क्या घर से ला पानी मांग के पी लें, तो पानी पीने की उसी में बाद में कहते कहते घर में बढ़ते बीमारी आ गई। हमारे तो कोई बीमारी है नहीं, हम तो 18-30-40 साल से घूम रहे हैं जी। हाँ जी, बाकी ऐसा काम है, हमने इधर हम यहाँ पर बैठते हैं, डंगर पशु वाले हैं, हम भी हिंदू लोग हैं, हिंदू परिवार के तरफ से जान लेके आ गया। अब देखो, अब जहाँ भी हमें बैठने का जगह मिलेगा वहाँ पर बैठ जाएंगे, अब कोई हमें तो कोई बैठने, इससे बढ़िया तो हमारा सामान ही अच्छा था जो 1.5 महीने तक बैठे थे बेचारे, रोटी पानी सब कुछ मिलता था। फिर तो उठ के आ गए, वहाँ पर पट्टे चारे नहीं मिलता था जी, पशुओं को पट्टे नहीं मिलता, तूड़ी नहीं मिलता था, कच्चा आटा नहीं मिलता था, ना फीड मिलती थी ना आटा मिलता था। तो डंगर पशु देखो कितने लिस्से पड़े हुए हैं, सब बेचारे भूखे मर रहे थे, क्या क्या खा रहे हैं ये देखो, कितने हमारे डंगर पशु हैं, सब पूरे लिस्से पड़े हुए हैं। अब इनके अंदर तो ताकत होगी जी नहीं हमारे साथ, हम तो बस खाते पीते अच्छे हैं, परमेश्वर का प्रभु यीशु मसीह को मानते हैं, बाइबल वचन सब पढ़ते हैं परमेश्वर की। चैनल जसविंदर कौर ते प्रवीण भवानीगढ़ की खास रिपोर्ट।